मैं ये सारे फल फेंक रही हूँ। अरे रुको चंपा, ऐसा मत करो। नहीं राजू, आज मैं नहीं रुकने वाली। इन्हें कोई ना कोई खरीद लेगा। इन्हें कोई नहीं खरीद रहा है। एक बार दोस्तों को तो दिखाओ। ठीक है, देखो दोस्तों, आखिर क्या कमी है इन फलों में जो इन्हें कोई खरीद ही नहीं रहा है। रुकिए दोस्तों, मैं आपको एक फल काट कर दिखाती हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ गरीब को एक लाइक और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना।